एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर फाइन। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हिकअप्स यानी कि हिचकी के बारे में, स्नीजिंग छींकों के बारे में और स्नोरिंग यानी कि खराटों के बारे में। आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इस वीडियो में होंगे 3 पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3। हर एक वीडियो में होंगे कॉजेस, प्रिकॉशंस और ट्रीटमेंट। तो आप सभी को बड़ा ही मज़ा आने वाला है, सो स्टे ट्यून विथ अस। सो फिर देर किस बात की, लेट्स गेट स्टार्टेड। पार्ट 1 ऑल अबाउट हिकअप्स। आपने कभी ना कभी हिचकी का तो अनुभव किया ही होगा, शायद क्या किया ही होगा। यह बहुत ही आम समस्याओं में से एक है। जब किसी को भी हिचकी आती है तो हमारे घर में ऐसा कहा जाता है कि आपको कोई याद कर रहा होगा और अचानक हम नाम लेना भी शुरू कर देते हैं और कई बार हिचकी रुक भी जाती है और हम ये सोचकर बैठ जाते हैं कि किसी ने हमें याद तो किया ही होगा। पर संभवतः उस इंसान का ध्यान भटकाने के लिए यह सिर्फ एक तरीका हो सकता है। और जाहिर सी बात है कि किसी के याद करने से हिचकी नहीं आती, उसके पीछे कुछ मेडिकल रीजंस भी होते हैं। हिचकी आने का सही कारण और किस तरह से हिचकी को रोका जा सके, सबकी जानकारी वीडियो में दी गई है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ज़रूर। वैसे तो हिचकी को इंग्लिश में हिकअप्स कहते हैं, जो लगभग प्रत्येक मनुष्य को कभी ना कभी आ ही जाती है, क्योंकि ये बहुत ही आम समस्याओं में से एक है। हिचकी आने का कारण आपके डायाफ्राम में अवरोध उत्पन्न होना होता है। डायाफ्राम पेट के ऊपर गुंबद के आकार की एक मांसपेशी होती है और सभी हिचकी यहाँ से ही शुरू होती है। जब हम सांस अंदर की ओर लेते हैं तो यह हवा को नीचे की ओर खींचता है और जब हम सांस छोड़ते हैं तो डायाफ्राम आराम करता है और नाक और मुंह की सहायता से हवा फेफड़ों में से बाहर चली जाती है। लेकिन कभी कभी आपका डायाफ्राम परेशान हो जाता है। जब ऐसा होता है तो तब एक ही झटके में यह हवा को नीचे खींचता है, जिससे अचानक आपके गले में हवा चली जाती है और जब यह हवा आपके वॉइस बॉक्स को हीट करती है तो आपके मुख द्वार अचानक बंद हो जाते हैं और आपको बड़ी सी हिचकी आती है। वैसे तो हिचकी आने का मुख्य कारण डायाफ्राम में परेशानी आना ही होता है, परंतु कुछ अंतर्निहित स्थितियों की एक विस्तृत श्रृंखला पुराने या लगातार हिचकी को स्ट्रोक कर सकती है। हिचकी के छोटे छोटे खटकों के लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर कुछ कारक ऐसे होते हैं जिससे जोखिम बढ़ सकता है। हिचकी से जुड़े कुछ कारक इस प्रकार है। कई कारण लाइफस्टाइल से भी जुड़े होते हैं। उनमें से एक है गरम या मसालेदार भोजन, जो अग्निमय तंत्रिका यानी कि फेनरिक नर्व को परेशान कर सकता है। दूसरा, पेट में गैस बनना, जिसके कारण डायाफ्राम दब सकता है। तीसरा, बहुत ज़्यादा खाना या पेट फूलना। और जिस मनुष्य को अस्थमा, ब्रेन ट्यूमर, लीवर और किडनी की समस्याएं होती है, उनको हिचकी आती है। कई बार हिचकी ज़्यादा पानी पीने से या फिर खाने से, भोजन करते समय बोलने से, स्मोकिंग करने से, कार्बोनेटेड बेवरेजेस पीने से, गैस्ट्रिक डिटेंशन से, इसकी कई सारी वजहें भी हो सकती है। पर ऐसा नहीं है कि हिचकी आना बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हाँ, ये प्रॉब्लम हो सकता है जब हिचकी बहुत ही मात्रा में आ रही है और कंटिन्यूअसली आ रही होती है। पर एक दो हिचकी आने से घबराने की बात नहीं है। चलिए फिर जानते हैं कि हिकअप्स को स्टॉप कैसे करें। वैसे तो हिचकी के अधिकांश मामले बिना चिकित्सा इलाज के कुछ मिनट या घंटों में चले जाते हैं। अगर काफ़ी देर तक बने रहते हैं तो आपको डॉक्टर के पास अवश्य जाना चाहिए। तो चलिए फिर जानते हैं कुछ हिचकी से छुटकारा पाने के उपाय। बर्फ़ के ठंडे पानी से धीरे धीरे पिए या फिर ठंडे पानी से गरारे करें। सेकंड, थोड़ी देर के लिए सांस रोकें फिर छोड़ें। इसे फिर 3 से 4 बार करें। थर्ड, निगलते समय अपनी नाक पर कोमल दबाव बनाएं। फोर्थ, अपनी डायाफ्राम पर थोड़ा दबाव डालें। फिफ्थ, नींबू चाटें। सिक्स्थ, थोड़ी दानेदार चीनी खाएं। चलिए फिर बात करते हिचकी रोकने के 4 महत्व तरीके के बारे में। पहला, दोपहर का खाना या रात का खाना खाने के दौरान बहुत लोगों को जल्दी खाने की आदत होती है। हिचकी को टालने के लिए पहला काम यह है कि खाना धीरे धीरे खाएं। दूसरा, अपने डायाफ्राम को परेशान करने से बचने का दूसरा तरीका अल्कोहल लेने से बचना है। तीसरा, कभी कभी मसालेदार खाने से हिचकी आ सकती है। मसालेदार भोजन खाने से आपके डायाफ्राम में सूजन हो सकती है।
और चौथा, धूम्रपान और सिगरेट से बचें। इन सभी बातों को ध्यान रखिएगा और हिचकी को अलविदा कहिएगा। पार्ट 2 ऑल अबाउट स्नीजिंग यानी कि छींकों के बारे में। बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक जब कोई इंसान किसी धूल या मिट्टी वाली जगह पर जाता है तो उसे छींकें आने लगती है। दूसरी बात, नाक में कुछ तीखा चला जाने पर भी छींकें आने लगती है। क्या आपने इसके पीछे की वजह को ढूंढने की कोशिश की है? क्या आप सोच सकते हैं कि क्यों छींकें आती होगी? तो चलिए फिर जानते हैं आखिर छींकें आती है क्यों। दरअसल छींकें आना शरीर के लिए एक रक्षात्मक प्रतिक्रिया होती है, जिससे अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया, वायरस या अन्य किसी भी बाह्य चीज़ अगर नाक में चली जाती है तो छींक के माध्यम से वह बाहर निकल जाती है। एक रोचक तथ्य है जो आप और हम सब जानते हैं कि छींकते समय हमारी आंखें बंद हो जाती है। क्या आप इसकी वजह जानते हो? असल में छींक आने पर आँख अपने आप बंद हो जाती है। हमारा सोचे बिना हमारा शरीर ये खुद ब खुद कर देता है। इसकी कोई वजह तो नहीं होती, पर कुछ साइंटिस्ट का मानना यह है कि छींक आने के समय जो बैक्टीरिया नाक में से निकलते हैं वो हमारी आँख में ना चले जाए, इसलिए हमारी आँख बंद हो जाती है। आयुर्वेद के अनुसार छींक आना कई बीमारियों के लक्षण हो सकते हैं। छींक द्वारा नाक एवं गले के अंदर से दूषित पदार्थ बाहर निकलते हैं। यह शरीर को एलर्जी से बचाने की स्वाभाविक प्रक्रिया होती है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बहुत जल्दी छींक आती है तो व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी दर्शाता है। इसलिए आप छींक से जुड़ी सभी जानकारी जान लें ताकि ऐसी परेशानी आने पर घरेलू उपचार करके आपको स्वस्थ रख पाए। छींक सभी को आती है। अगर आपको या एक दो छींक आती है तो वह समस्या नहीं मानी जाती, लेकिन अगर छींक बार बार आने लगे या लगातार छींक आने लगे तो यह परेशानी बन जाती है। बार बार छींक आने से व्यक्ति परेशान एवं चिड़चिड़ा हो जाता है। छींक के कारण कई लोगों को सर में दर्द भी होने लगता है। अगर आप भी लगातार छींक आने से परेशान हैं तो आप घरेलू उपचार कर सकते हो। हमारे नाक में म्यूकस झिल्ली होती है, जिसके ऊतक और कोशिकाएं बहुत संवेदनशील होती है। इसलिए किसी भी प्रकार के बाहरी उत्तेज वस्तु या तेज कण को संपर्क में आने से बड़ी सी छींक आती है। जब कोई बाहरी कण जैसे धूल आपकी नाक में घुस जाता है तो हमारी नाक में गुदगुदी होती है और मस्तिष्क से एक विशेष भाग में से संदेश जाता है। इसके बाद मस्तिष्क मांसपेशियों को बाहर निकालने का संदेश देती है। इससे छींक आती है और यह कण हमारे मुंह अथवा हमारे नाक से बाहर निकल जाती है। तो चलिए फिर जानते हैं छींक आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि पहला, सर्दी या जुकाम होने पर छींक आती है, क्योंकि सर्दी जुकाम होने पर नाक के अंदर की म्यूकस झिल्ली में सूजन आ जाती है। दूसरा, धूल धुआं एवं गंध के संपर्क में आने से नाक के भीतर की म्यूकस झिल्ली उत्तेज हो जाती है, जिससे छींक आती है। तीसरा, प्रदूषण युक्त वातावरण में रहने से भी छींक आ सकती है। चौथा, एलर्जी से ग्रस्त रोगियों में परक कणों में संपर्क में आने से भी छींकें आती है। पांचवा, किसी दवा के रिएक्शन के कारण भी छींके की समस्या हो सकती है। अब चलिए जानते हैं 4-5 तरीके और घरेलू नुस्खे यानी कि ट्रीटमेंट। आप इन उपायों से छींक की समस्या से निजात पा सकते हैं। पहला, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिला कर पिए। दूसरा, 1 चम्मच अदरक का रस ले, इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार पिए। तीसरा, लगातार छींक आने पर थोड़ी सी हींग ले, इसकी गंध को सूंघे। यह उपाय आपको बार बार छींक आने की समस्या से राहत पहुंचाता है। चौथा, उबलते हुए पानी में पुदीना का तेल डाल दे, इसका भाप ले। यह उपाय भी छींक की समस्या में फ़ायदा पहुंचाता है। पांचवा, हल्दी में एलर्जी से राहत दिलाने की क्षमता होती है। भोजन में हल्दी का प्रयोग अवश्य करें। इसके साथ ही दूध में हल्दी डालकर पिएं। छींक के इलाज में हल्दी बहुत फायदेमंद तरीके से काम करती है। और छठा, 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस मिलाकर पिएं। ऑल अबाउट स्नोरिंग यानी कि खर्राटों के बारे में। खर्राटे एक कठोर परेशान करने वाली आवाज़ होती है जो सोते समय आती है। यह एक सामान्य प्रकार की स्लीपिंग डिसऑर्डर होती है जो महिलाओं की तुलना में पुरुषों में ज़्यादा पाई जाती है।
खराटे लेने के दौरान कर्कश आवाज़ निकलती है। ऐसा तब होता है जब सांस लेने के दौरान हवा का बहाव गले में स्थित ऊतकों में वाइब्रेशन पैदा करता है। जब आप गहरी नींद में होते हो तब आपकी मुंह, जीभ और गले की मांसपेशियों को आराम मिलता है। इस दौरान गले के ऊतक इतने ढीले हो जाते हैं कि वो आंशिक रूप से वायुमार्ग को ब्लॉक करने में लगते हैं और इसकी वजह से वाइब्रेशन होता है। वायुमार्ग जितना संकुचित होता है, हवा का प्रवाह उतना ही तेज होता है। यह ऊतक वाइब्रेशन को बढ़ाते हैं जिससे खराटे की आवाज़ जोर जोर से आती है। खराटे आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि साइनस की समस्या, शराब का ज़्यादा सेवन, एलर्जी, कोल्ड या फिर मोटापा भी हो सकता है। दूसरा एक कारण होता है स्लीपिंग पोजीशन। जो मनुष्य पीठ के बल सोने की आदत रखता है उसे खराटे आने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। सिर ऊंचा करके सोने से भी खराटे कम होते हैं क्योंकि ये नाक के वायुमार्ग को खोलता है और खराटों को रोकता है, पर इससे गले में दर्द की शिकायत हो सकती है। दूसरा कारण है वजन ज़्यादा होना, यानी कि मोटापा होना। गर्दन के आसपास चर्बी बढ़ने से खराटे ज़्यादा आते हैं। तीसरा कारण होता है शराब या फिर कुछ दवाओं का सेवन करना। इन सब चीज़ों से दूर रहे तो ही हमारे लिए अच्छा है, केवल खराटों के लिए ही नहीं बल्कि हमारी हेल्थ के लिए भी। शराब और अन्य चीज़ों से दूर रहना ही हमारे लिए अच्छा होता है। उसका चौथा रीज़न ये होता है कि हमारे यहाँ कई लोगों की सोने की सही आदत नहीं होती है, यानी कि समय निश्चित नहीं होता है। चलिए फिर जानते हैं कि खराटों का इलाज कैसे किया जा सकता है। सबसे पहले तो यदि आप अधिक वजन वाले हो तो स्वस्थ शरीर को बनाए रखने के लिए आपको अपना वज़न कम करना पड़ेगा। दूसरी बात, शराब और नशीली दवाओं का सेवन से बचें क्योंकि वे दो कई बीमारियों के प्राथमिक कारण होते हैं। तीसरा, अपनी नींद की स्थिति को बदलें और पीठ के बल ना सोए। चौथा, तो अब बारी है फैक्ट्स की। तो चलिए फिर जानते हैं 10 फैक्ट्स जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड अननोन हिकअप्स, स्नीजिंग और स्नोरिंग के बारे में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। फैक्ट नंबर 1, एक छींक 40,000 एयर ड्रॉपलेट्स बना सकती है। फैक्ट नंबर 2, जब आप सो रहे होते हो तब छींक नहीं आती क्योंकि उस समय नर्व्स इनएक्टिव होते हैं। फैक्ट नंबर 3, एक छींक 5 फीट तक स्प्रे हो सकती है। फैक्ट नंबर 4, मेडिकल टर्म में हिकअप को सिंगलटस कहते हैं। फैक्ट नंबर 5, हिकअप्स ऑलमोस्ट सभी मैमल्स में आते हैं। फैक्ट नंबर 6, दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट हिचकी यानी कि हिकअप 68 ईयर्स तक चली थी, जो 1922 से लेकर 1960 तक चली थी। फैक्ट नंबर 7, स्नोरिंग की हैबिट हेरिडिटी में भी आती है। फैक्ट नंबर 8, खराटों की आवाज़ 50 से 100 डेसिबल की रेंज की होती है। फैक्ट नंबर 9, मैन वुमन से ज़्यादा खराटे लेते हैं। फैक्ट नंबर 10, खबर के मुताबिक खराटे हार्ट और ब्रेन को स्ट्रेंथन करते हैं।